हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल घर गृहस्थी। मैं हूं आपकी दोस्त स्मृति। दोस्तों, सर्दियों का मौसम आ गया है और सर्दियों के मौसम में कुछ खास फल आना शुरू हो गए हैं, जैसे कि अमरूद, अनार, संतरे। तो आज हम बात करने वाले हैं इन्हीं में से एक फल की, जिसके ना सिर्फ फल के फायदे हैं बल्कि इसके छिलके के भी अनेकों फायदे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये है लाल लाल रस से भरा हुआ अनार। सर्दियों में आपके घर में भी अनार काफी आते होंगे। यूं तो ये 12 महीने मिलते हैं। इनके खाने के अनेकों फायदे हैं। अनार आपका खून बढ़ाता है। अगर आपको खून की कमी है, हीमोग्लोबिन की कमी है, तो रोज एक अनार खाइए। पर अनार तो आप खाते ही होंगे और इसके छिलके जब आप निकालते हैं तो उन्हें इस तरह फेंक देते होंगे। इनको आप रख लीजिए, इनको फेंकना नहीं है। इनके ढेरों फायदे हैं, ढेरों बीमारियों का इलाज करते हैं और ब्यूटी में भी काम आते हैं। तो इन्हें आप इस तरह छीलकर धूप में सुखा लें और धूप में जब ये अच्छे तरीके से सूख जाएंगे, एकदम क्रिस्प हो जाएंगे, तो आप मिक्सी के जार में डाल के इनका फाइन पाउडर बना लें। अगर आप पाउडर नहीं बनाना चाहते या इतना झंझट आपको नहीं करना है, कोई भी कारण है, तो आप डायरेक्ट रेडीमेड भी मार्केट से बना हुआ अनार का पाउडर ले सकते हो। इजीली मिल जाता है, अच्छे ब्रांड्स का प्योर भी मिल जाता है। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आप डायरेक्टली भी वहां से अनार का पाउडर खरीद सकते हो। दोस्तों, सर्दी का मौसम है तो सबसे बड़ी समस्या है गले में दर्द, खराश और कई बार टॉन्सिल्स की। तो इसके लिए आप अनार के छिलकों का पाउडर ले लें, आधा चम्मच। उसे 1 गिलास पानी में 2 मिनट के लिए उबाल लें। अब जब ये थोड़ा गुनगुना रह जाए, तब इससे आप दिन में 2 बार गरारे करें। इस तरह से आपके गले का दर्द और खराश और टॉन्सिल्स सूजन बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर आपके चेहरे पे झुर्रियां आने लगी हैं या नहीं आई हैं, तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। अनार के छिलके के पाउडर को गुलाब जल में मिला के फेस पैक की तरह आप अपने चेहरे पे लगाएं और जब ये सूख जाए तब इसे नॉर्मल पानी से आप वॉश कर लीजिए। ये उपाय आपके चेहरे की रंगत को गुलाबी करेगा, आपकी झुर्रियां दूर करेगा और अगर स्किन में कोई और भी प्रॉब्लम है तो उसे भी दूर करेगा। ये फेस पैक एंटी एजिंग की तरह काम करता है, तो अगर आप यंग हैं और इसको लगाना शुरू कर दे तो आपको झुर्रियां काफी लेट तक नहीं आएंगी। दोस्तों, यदि आप बवासीर से परेशान हैं तो आप 10 ग्राम अनार के छिलके के चूर्ण को 100 ग्राम दही में मिलाकर प्रतिदिन एक बार खाएं। इसको लगातार करने से आपको बवासीर से बहुत ज्यादा राहत मिलेगी और धीरे धीरे पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। या फिर आप 8 ग्राम अनार के छिलकों का पाउडर सादा पानी के साथ सुबह और शाम दिन में 2 बार लें, तो भी ये उपाय करने से भी आप बवासीर से राहत पा सकते हैं। दोस्तों, यदि आप पीरियड के समय बहुत ज्यादा ब्लीडिंग से परेशान है, आपको ज्यादा ब्लीडिंग होती है, तो आप प्रतिदिन 1 चम्मच अनार के छिलकों का पाउडर पानी में मिलाकर पिए, दिन में 1 बार। ये उपाय आप लगातार करें पूरे महीने, आपको इस प्रॉब्लम से राहत मिलेगी और इसे आप कंटिन्यू कर सकते हैं जब तक कि आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से खत्म ना हो जाए। यदि आपके चेहरे पे बहुत ज्यादा मुहासे निकलते हैं, तो आप अनार के ताजे दानों का रस भी अपने मुहासों पे लगा सकते हैं। या फिर आप अनार के छिलके का पाउडर जो होता है उसे पानी में मिलाकर पेस्ट बना लें और मुहासों वाली जगह पर डेली अप्लाई करें, फेस पैक की तरह। तो इससे भी आपके मुहासे बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे और चेहरे पे दाने और मुहासे आना बंद हो जाएंगे। अनार के छिलकों में ढेर सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है जो आपके दिल को स्वस्थ रखता है और कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करता है। इसके लिए आप अनार खाएं भी और साथ ही साथ अनार के छिलकों का 1 चम्मच पाउडर गर्म पानी में मिला करके आप रोजाना एक बार पिए। तो ये आपके दिल की सेहत के लिए बहुत अच्छा है और आपका कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहेगा। दोस्तों, यदि आपके मुंह से बदबू आती है तो अनार के छिलकों का पाउडर पानी में मिलाकर दिन में 2 बार आप इससे कुल्ला करें तो ये बदबू दूर हो जाएगी। मगर आपके मसूड़ों में अगर कोई बीमारी, सूजन या दर्द है, तो अनार के छिलके का पाउडर और काली मिर्च का पाउडर दोनों को बराबर मात्रा में मिलाकर रोजीना दिन में 1 बार इससे आप अपने मसूड़ों की मालिश करें, तो आपके मसूड़ों से जुड़ी हुई कोई भी बीमारी आपको नहीं रहेगी और आपके दांत और मसूड़े पूरी तरीके से स्वस्थ हो जाएंगे। दोस्तों, यदि आप खांसी से परेशान हो चुके हैं, तो अनार के छिलके को पानी में उबालकर एक काढ़ा या चाय सा बना लें। या फिर आप अनार के छिलके का पाउडर भी आधा चम्मच उबालकर 1 कप पानी में उसका काढ़ा या चाय बना सकते हैं और इसे आप गुनगुना पिए, तो आपका ये जो खांसी है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, अब आप जान गए हैं कि अनार के छिलके कितने फायदेमंद हैं। तो इन्हें कभी मत फेंकिएगा, इनका पाउडर बना के जरूर रख लीजिए और इस तरीके से इनके तरह तरह के इस्तेमाल आप कर सकते हैं। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। पसंद आया है तो इसके नीचे का लाइक बटन हिट कर दीजिए और शेयर कीजिए जरूरी जानकारी सभी के साथ। चलिए फिर मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।